जय हिंद दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। ये वोल्टास का 1.5 का कैसेट एसी है। इसे सेंट्रल एसी भी कहते हैं दोस्तों। ये इसकी ग्रिल लगानी थी मुझे, इसलिए आज मैं यहाँ ग्रिल लगाने आया था, क्योंकि अभी सीलिंग पूरी चारों तरफ से टूटी हुई है। सीलिंग वाले का कहना था कि भैया आप ग्रिल लगा दो, उसके हिसाब से मैं इसमें सीलिंग कर दूंगा चारों तरफ से। इसके बाद में इसकी सीलिंग हो जाएगी, फिर मैं ग्रिल को वापस से एक बार फिर सेट करूंगा। लेकिन फिलहाल मैंने अभी ग्रिल लगा दी है इसकी दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें।